हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर दुर्गेश कुमार, होमियो एंड हर्ब्स के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज का विषय है कफ इन बेबीज, यानी बच्चों में खांसी की समस्या। यह एक बहुत जटिल समस्या है। जब भी कभी खांसी बच्चों में स्टार्ट हो जाती है तो यह न सिर्फ बच्चे को परेशान करती है बल्कि इससे पेरेंट्स भी काफ़ी चिंतित व परेशान हो जाते हैं। खांसी एक सिंपल रिएक्शनरी प्रक्रिया है जिसमें हमारे एयरवेज पैसेज में यानी नाक से लेके ब्रोंकाई तक किसी प्रकार की कोई इरिटेशन या कोई फॉरेन पार्टिकल या सब्सटेंस बीच में आता है तो हमारी बॉडी एक जर्क रिएक्शन करती है, यानी उस चीज को बाहर निकालने का प्रयास करती है। इसी में कफ होता है यानी खांसी आती है और बहुत तेजी से एयर बाहर की ओर निकलती है जिससे कि वह एयर पैसेज क्लीन हो जाता है। यह एक बॉडी का रिएक्शनरी मैकेनिज्म है, इसे ही खांसी कहते हैं। जब कभी यह इरिटेशन लगातार होती रहती है डस्ट की वजह से या किसी प्रकार की इन्फेक्शन की वजह से, कभी कभी मौसम के चेंज होने से, टेम्परेचर के वेरिएशन से भी इस प्रकार की इरिटेशन होती है तो इसे खांसी कहते हैं और यह लगातार होती है। इसके अलावा कभी कभी हमारे यहाँ गले में किसी प्रकार के इन्फेक्शन हो जाते हैं, जिसमें अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या लंग्स इन्फेक्शन जिसे पल्मोनरी डिजीज कहते हैं, ब्रोंकाइटिस हो जाती है और बहुत सारी एलर्जिक हो जाती है। अगर इस तरह के किसी प्रकार के इन्फेक्शन या किसी प्रकार के एलर्जिक रिएक्शन होते हैं तो भी खांसी लगातार आती है और बच्चों में यह समस्या अधिक लगती है क्योंकि बच्चा खांसी से बलगम वगैरह को निकाल नहीं पाता है तो यह दिक्कत बढ़ जाती है। ये खांसी बेसिकली दो तरह की होती है, एक होती है ड्राई कफ और दूसरी होती है वेट कफ। ड्राई कफ में जो खांसी होती है बेसिकली सूखी होती है, उसमें कुछ निकलता नहीं है, जबकि वेट कफ में कुछ बलगम या म्यूकस भी डिस्चार्ज होता है, निकलता है। शुरुआत में अधिकतर खांसी सूखी ही होती है, जब उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन हो जाता है और तो कुछ मिसलेजनस पदार्थ निकलने लगते हैं, उसी से को बलगम भी कहते हैं और वह इजीली निकल जाते हैं कभी कभी और कभी कभी फोर्सफुली निकालने पड़ते हैं या बहुत सूखे टाइप के हो जाते हैं, बहुत चिपचिपे हो जाते हैं, स्ट्रिंजी हो जाते हैं। हमारी इस कफ से बचने के लिए हमें 2-3 चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हमें किसी प्रकार की एलर्जी है, बच्चों को एलर्जी बहुत हो जाती है, अगर है तो उससे हमें बचाव करना चाहिए और ठंडे से गर्म से जो टेम्परेचर वेरिएशन है उसमें हो सके तो उसका बचाव करें। गर्म पानी देने का प्रयास करें, हो सके तो थोड़ा सा हल्का सा कुनकुना पानी दें, इससे भी काफ़ी लाभ मिलता है। अब आ जाते हैं इसके ट्रीटमेंट में। हमारी होम्योपैथी में इसका ट्रीटमेंट बहुत ही अच्छा अवेलेबल है जिससे कि बच्चों की खांसी में बहुत जल्द आराम मिलता है। उसमें सबसे बेहतरीन एक दवा है एकोनाइट। एकोनाइट जैसे ही मौसम चेंज होता है, बहुत कोल्ड वेदर में से आप आए होते हैं और सडन ऑनसेट हो गया, तुरंत आपको खांसी आ रही है या फिर सर्दी लग गई, नाक बहने लगी, छींक आने लगी और ड्राई कफ होता है, सूखी खांसी आती है, तो यह दवा बहुत अच्छा काम करती है। एकोनाइट 200 नंबर की पोटेंसी में सुबह शाम 2-2 बूंद अगर बच्चे को दे दी जाए तो बहुत जल्दी आराम मिलता है। खास बात ये होती है कि एकोनाइट मेडिसिन का पेशेंट से तुरंत राहत मिल जाती है, यानी आपने इधर दवाई दी और बच्चे को तुरंत आराम मिल जाता है। उसी तरह एक दूसरी दवा होती है
आर्सेनिक एल्बा, यह भी बहुत अच्छी दवा है। यह सर्दी जुकाम और खांसी में बहुत अच्छा काम करती है। इसकी कफ ड्राई होती है और साथ में बहुत प्यास लगती है। और एक और खास होता है, इसमें गर्म से आराम मिलता है। यानी अगर बच्चे को थोड़े से वार्म एटमॉस्फेयर में रखा जाए तो इसे काफ़ी लाभ मिलता है। इसकी खांसी भी रात को बढ़ती है। तो अगर ऐसा है तो आर्सेनिक एल्बा 200 नंबर की पोटेंसी में सुबह शाम 2 से 3 बूंद देने से आपको कुछ ही दिनों में लाभ मिल जाता है। उसके अलावा एक अन्य दवा है ड्रोसेरा। यह भी एक बहुत ही अच्छी दवा है जो कि सूखी खांसी, ड्राई कफ में बहुत अच्छा काम करती है, खासकर नाइट एग्रावेशन में। अगर बच्चे को खांसी रात में बढ़ रही है तो यह दवा अत्यधिक उत्तम दवा है। यानी ड्रोसेरा 200 नंबर की पोटेंसी में 3 से 4 बूंद अगर 2 से 3 बार अगर दे दी जाए तो 2 से 6 दिनों में ही ये लाभ मिल जाता है। इसी अलावा एक अन्य दवा है स्पांजिया। स्पांजिया भी ड्राई कफ और वेट कफ दोनों में भी लाभ होती है, लेकिन इसमें ड्राइनेस इतनी अधिक होती है कि नेजल ओपनिंग से लेकर थ्रोट तक पूरी चीज़ सूखी सूखी फील होती है। यानी सभी कुछ ड्राई लगता है, खांसने में भी ताकत लगती है। और अगर ऐसा है तो यह दवा बहुत अच्छा काम करती है। स्पांजिया 200 नंबर की पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार 4-4 बूंद देने से काफ़ी लाभ मिलता है। इन सब के अलावा एक अन्य दवा है एंटिमटाड, जो खांसी में बहुत अच्छा लाभ करती है। एंटिमटाड का पेशेंट होता है, इसमें कफ जो होता है वो वेट भी होता है और हल्का सा एक्सपोटोरेशन होता है, यानी बहुत थोड़ा सा बलगम निकलता है। और जब आप सीने के पास कान लगा के सुनते हैं तो एकदम खड़गड़ाहट की आवाज़ होती है और जैसे लगता है कि पूरा लंग्स म्यूकस से भरा हुआ है। और ज़ोर से खांसने में कभी कभी उल्टी भी हो जाती है। अगर ऐसा सिम्टम्स है, रटलिंग साउंड होती है खांसी में, अगर ऐसा सिम्टम्स है तो एंटिमटाड 200 नंबर की पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार देने से काफ़ी लाभ मिलता है। इन सब के अलावा एक अन्य दवा है जो बच्चों के लिए बहुत यूज की जाती है, वो है सैम्बुकस। सैम्बुकस दवा उन केसेस में दी जाती है जिसमें खांसी लगातार आती है, यानी स्पाज्मोडिक कफ होता है। बच्चा खांसते खांसते चेहरा लाल कर लेता है और ये खांसी बंद नहीं होती है। उठा के बैठा देने से, गोदी लेने से भी कम नहीं होती है। अगर इस तरह की खांसी है और ये खांसी भी रात को बढ़ जाती है, मिडनाइट एग्रावेशन होता है, अगर इस तरह की खांसी है तो सैम्बुकस 30 नंबर की पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार 3 से 4 बूंद देने से काफ़ी लाभ होता है। इसी तरह एक अन्य दवा है इपिकॉक। ये उस खास केसेस में दी जाती है जिसमें ड्राई कफ के साथ साथ नौजिया की फीलिंग भी होती है और खांसते खांसते बच्चा उलट देता है, यानी उल्टी कर देता है। अगर यह सिम्टम्स है तो इपिकॉक बहुत अच्छा काम करती है। इपिकॉक 30 नंबर की पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार 2 से 3 बूंद देने से काफ़ी लाभ मिलता है। इसके अलावा बहुत सारी अन्य दवाइयाँ भी हैं जो बनी बनाई बाजार में उपलब्ध होती हैं, पेटेंट फॉर्म में होती हैं। उनमें एक बहुत ही सिंपल दवा है बायोकेमिक नंबर 6। ये कोल्ड, कफ एंड कैटरा, ये सबके लिए काम करती है। यह 2-2 गोली दिन में 4 बार आधे कप पानी में, हो सके तो आप हल्का सा कुनकुन पानी में भी इसको डाल करके दे सकते हैं। इससे काफ़ी लाभ मिलता है। इसके अलावा एक अन्य दवा है सिरप फॉर्म में मेडिसिन कंपनी की कफीज सिरप। ये बहुत ही अच्छी दवा है। मैंने अपने पेशेंटों में इसका लगातार इस्तेमाल किया है और इसके रिजल्ट बहुत ही अच्छे पाए हैं। कफीज सिरप 5-5 ml
दिन में 2 से 3 बार बच्चों में आधे कप पानी में, अगर कुनकुने पानी में इसको डाल दीजिए और फिर धीरे धीरे करके सिप करके उसके पिलाएं तो बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है।